दोस्तों ये बंदा रोड पर एक खतरनाक सी पेंटिंग करने लगता है जिसमें भाई पुल का चित्र बना रहा होता है। अब देखना ये है कि ये पुल कैसा बना पाएगा। अगर ये अच्छा सा पुल बना देता है तो आप लोग वीडियो को लाइक करके एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। तो दोस्तों काफ़ी मेहनत करने के बाद इसने कुछ इस तरह का पुल बना दिया था, पर अब इसे चेक करना है इस पर हम चल सकते हैं या नहीं। देख लो भाई, ये कूद भी सकता है, मतलब गजब भाई।